कुछ ऐसा बताएं कि चेस्ट इन्फेक्शन से घर में उनको रिलीफ मिल जाए, खांसी है, बलगम है, चेस्ट इन्फेक्शन हुआ, उसके लिए कोई बताएं। देख अच्छा, इसके अंदर बेहतरीन चीज़ है, घरों के अंदर मामूल बना लिया जाए कि गुड़ का इस्तेमाल किया जाए। अच्छा, गुड़ एंटीबायोटिक का भी काम करता है। गुड़ इमीडिएट सॉर थ्रॉट, टॉन्सिलाइटिस के इश्यूज को भी रेक्टिफाई करता है। अच्छा। गुड़ जो है आप खाने के बाद मीठे के तौर पे, मीठा खाना सुन्नत भी है, आप एक आध छोटी डली बच्चों को खिला दें, बड़े खा लें, सब खाएं, तो एक तो आपका गला महफूज रहेगा और कोई जरासीम बैक्टीरिया अगर आपके गले के देसी गुड़ देसी गुड़ गले के हिस्से में मौजूद भी है वो ट्रैवल कर जाएगा।